भरत पुनीत अति धर्म के धामा, राम सनेहि सकल गुण धामा। निरखत राह लखन सिया रामा, 14 वर्ष सुमिरत राम ही नामा। त्यागी भरत सम जग नहीं दूजा, राम खराऊं कर पंकज पूजा। जिन सन्मुख दुर्बल ईश विधाना, भरत भक्त शिरोमणि प्रभु राम समाना। अक्षत अविनाशी भरत कीर्ति, प्रताप अनंत युग युग अंकित। राम प्रिय अरु भक्त वत्सल, विख्यात त्याग जहि जग मंडित। किस मुख से जाऊं माता के सन्मुख, भरत आत्मग्लानि से विचलित होते। कैसे संतोष दूं कि मेरा कोई दोष नहीं, फूट फूट के रोते और उज्ज्वलित होते। माता माता कह के पुकारते भरत, माँ कौशल्या पर बेसुध सी पड़ी। कई बार सुन के फिर आई चेतना, देख भरत को शीघ्र हो जाती खड़ी। तुम आ गए भरत, बड़ी प्रतीक्षा थी तेरी। मेरे राम के पास मुझे भेज देना लाल। अब तो तू राजा हो गया, रज सुन ले मेरी। बिना राम के प्राण नहीं जात संभाल। माता क्या मैं तेरा पुत्र नहीं, बस राम ही तुमको प्यारे हैं। इस कठिन घड़ी में तेरे शरण आया था, माँ हम तो तेरे ही सहारे हैं। मैं तो समझा था कोई समझे न समझे, माँ मेरा हृदय जानती है। बाल काल से ही इस जग में तू ही सबसे ज्यादा मुझे मानती है। पर तूने भी आज मुझे छलिया समझा, तूने मुझे भी दोषी माना है। पर इस षड्यंत्र में जो मेरी तनिक भी सहमति हो, तो मेरा सारा ज्ञान नष्ट हो जाना है। इस दुख में सोचा था तेरा स्नेह मिलेगा, और माँ तू मुझे संभालेगी। अपने भरत से यह दुख बांट कर मुझको गले से लगा लेगी। पर मेरे भाग में माँ का प्यार कहाँ है, मैंने तो बड़ा नीच कर्म किया है। मेरा दोष बस इतना ही है कि मैंने केकई के कोख से जन्म लिया है। पर इसके लिए दोषी वो विधाता है, ऐसे स्त्री को जन्म दिया ही क्यों? अगर दिया ही तो क्यों न बांझ बनाया, मुझसा कुल का कलंक पैदा किया ही क्यों? ऐसा परिहास मुझसे क्यों किया है विधाता? मुझे दशरथ जैसा पिता मिला, राम जैसा भाई दिया है विधाता। पर माँ कौशल्या के कोख से क्यों न जन्म मिला? अरे राम भैया के वन जाने से ज्यादा पीड़ा इस बात की मुझे घायल करती है कि मेरी माँ मेरी माई भी आज मुझ पे मुझे दोषी जान के संदेह करती है। मेरा विश्वास ये बड़ा ही अटल था माता, भले राम भैया भी चाहे एक पल मुझ पे संदेह कर ले। पर तुम मेरे मन की सब जानोगी, ये संताप अब मुझसे सहा न जाए। हे ईश्वर अब मेरे प्राण हर ले, हे ईश्वर अब मेरे प्राण हर ले। एक पुत्र त्याग सब वन में गया, दूजा प्राण ही जो तज देगा। एक माँ की दशा फिर क्या होगी, वो कमल नयन भी क्या समझेगा। तेरे आने से प्रतीत हुआ मेरा राम आ गया। मेरे लाल तो हृदय का टुकड़ा है, पर वो पुत्र जो कांटों पर चल रहा है, उसके लिए हृदय ज्यादा दुख रहा है। पर तू तो अब राजा हो गया है लाल, मुझे मेरे राम के पास ले चल। 14 वर्ष वियोग में कैसे रहूंगी, लगे वर्ष के भांति जब एक एक पल। माता तुझे वन जाने की आवश्यकता ही नहीं, मैं श्री राम को ही वापस ले आऊंगा। राम वियोग में मुरझे अयोध्या को हर्षित किरणों से चमकाऊं। मेरे लाल ऐसे मधुर स्वप्न न दिखा, राम बड़ा दृढ़ संकल्पित निर्मोही है। लेस मात्र दुख किए बिना सब त्याग दिया, बस संग लखन वैदेही है।
सीता ने पतिव्रत धर्म निभाया, लक्ष्मण भी परछाई सा चला गया। पुत्र स्नेह का धर्म महाराज ने भी निभाया, पर वर्षों का वियोग मुझे दिला गया। माँ मुझे तेरे कोख से क्यों न जन्म मिला, क्यों के कई सुत का पाप लगा। मेरी जननी तू क्यों न बनी माई, जो आज भीषण संताप लगा। मेरे पुत्र के कई का दोष नहीं है, ये लेख विधि का विधान है बस। हम सब विधाता की कठपुतलियां हैं, उसे लौटा दे माँ का सम्मान सहर्ष। इस जग में तुम जैसी उदारता कहाँ है, पर ये जग मुझे ही दोषी समझेगा। अपने भाई को वन में भेजकर राज हड़पने वाला नीच कुटिल वहसी समझेगा। तेरे निश्चल मन की मैं साक्षी बनूंगी, जग को सत्य बतलाऊंगी कि मेरे भरत जैसा कोई धर्मात्मा नहीं। मैं गर्व से सबको समझाऊंगी। इतने में वशिष्ठ आते और कहते, सूर्य को साक्षी की आवश्यकता ही नहीं, जैसे उसका तेज ही उसका प्रमाण है, वैसे ही कर्म जो भरत करेगा वही धर्म और नीति की पहचान है। भरत रघुकुल की गौरव गाथा हो तुम, सूर्य वंश को मिला श्रेष्ठ वरदान हो। धर्म अवतार है भरत वत्स तुम, समस्त रघुवंश का अभिमान हो। तुम समस्त रघुवंश